अरे ट्यूशन में आए हुए, ट्यूशन में है, ट्यूशन में। भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। खराब है। अरे कितना बिरयानी खा लिए कल रात में भाई, पेट दर्द कर रहा है, खाली पाद पे पाद आ रहा है भाई, बहुत पाद रहे हैं भाई। थोड़ा पेट खराब हो गया। भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। भाई पार्टी बोल के लंगर का बिरयानी खिला दिया ना, मेरा पेट दर्द कर रहा है। पिछवाड़ा चल रहा है। भाई इतना जोर से लिफ्ट में पादा कि मेरा चड्डी फट गया। ट्यूशन में पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। यार लिफ्ट में बोले थे चाइनीज मत खिलाओ है, अब बहुत गैस हो गया है, पाद मार दिए लिफ्ट में। भाई वहाँ से भाई वहाँ
No, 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 no. No, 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 no. यार मम्मी, मैंने कहा था मूली के परोठे मत खिलाओ। अब देख लो, पेट खराब हो गया है, खाली पाद पे पाद निकल रहा है सुबह से। No, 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 no. मजा आया। I know gold is not enough.